खालसा जी चैनल नू सब्सक्राइब करन तो बाद ऑल नोटिफिकेशन नू जरूर ऑन करो ताकि साड़ी कथा कीर्तन दी हर वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे अते वीडियो नू लाइक करना ना भूलना ਆਪਣੇ जी। ਝੋਲੀ ਚ ਪਾਏ ਹਨ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਮਾਲਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕੇ ਦਾਤੇ ਸਰਬੰਸ ਦਾਨੀ ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਬਾਲ ਗਾਥਾਵਾਂ ਰਾਹੀਂ ਗੁਰੂ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿਚਾਰ ਗੁਰੂ ਦੀਦਾਰ ਦੀ ਬਰਕਤ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਵੇ ਇਕਾਗਰਤਾ ਅਦਬ ਅਤੇ ਆਨੰਦ ਦੀ ਦਾਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਇਸ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਦੋਵਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੋੜੋ ਨੇਤਰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਐਸਾ ਗਹਿਰਾਈ ਤੋਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੀਏ कि साडा सीस गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी दे पावन चरण कमलां ते टिकिया है ते साहिब जिया ने मेहर भरिया हथ साडे सिर ते रखिया होया सतगुरु जी दे शब्द रूपी कदमां नूं गलवकड़ी करदिया चरण चुमदिया होया गुरु की अमृत फतेह द्वारा सांझ बनाइए। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। कल तक सरवण करदिया इतना प्रेम सहित आपने सरवण किया कि गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज अपने बाल गोपाल साथियों नाल मिल के बाग दी सैर करके वापस आए ते महाराज जी दे तन जननी जिन जाया श्री मात गुजरी साहिबा जी ने वड्डे मिकदार विच कड़ा प्रसाद दियां देगां करवाईयां यानी कदम कदम ते पार ब्रह्म परमेश्वर दा शुकराना क्योंकि बड़ी वड्डी तपस्या तो बाद पारी करी तपस्या वड्डे भाग हर स्यों बन आई 26 साल गुरु तेग बहादुर साहब जी श्री बाबा बकाला साहब जी दी पावन धरती ते जमीन दोज जप करदे रहे ते 26 साल श्री मात गुजरी साहिबा जल दा कटोरा थाल च रख के ते ढक के उपरों पकड़ के हत्थां विच बाहर खड़े खो के जप करदे रहे। इस महान विभूति ने महान तपस्विनी वीरांगना ने जिन्हों का नाम श्री मात गुजरी साहिबा है आनंद कारज तो बाद 26 सालों तक महाराज जी ते पत्नी होण दा हक नहीं जताया भई महाराज मैं थोड़ी पत्नी हाँ सेवादारनी नहीं हाँ तुसी मैनू कदी कोल बिठाउंदे ही नहीं कोई गलबात करदे ही नहीं। 26 साल वड्डी ततिक्षा वड्डी तपस्या तो बाद पार ब्रह्म परमेश्वर दी खुशी प्राप्त हुई तात मात मुर अलख अरादा बहुविध जोग साधना साधा तिन जो करी अलख की सेवा ताते पए प्रसन्न गुरुदेवा। इतनी वड्डी तपस्या तो बाद जो प्राप्त होया होवे उस तो एक पल लई भी विछुड़ के रहना श्री मात जियां लई औखा है सौखा नहीं।
ਅਤੇ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦੀਆਂ ਦੇਗਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਦੇ ਸਹਾਈ ਹੋਵੋ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਕਿਤਨੀ ਤਪੱਸਿਆ ਦਾ ਫਲ ਕੋਲ ਹੋਵੇ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਚਾਰ ਦਿਨ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਕਰਾਮਾਤੀ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਮੁਨੀਸ਼ਵਰ ਕਰਕੇ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਜਨਮਾਂ ਦੀ ਤਪੱਸਿਆ 26 ਸਾਲ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਤ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਦੀ ਤਪੱਸਿਆ, ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੀ ਤਪੱਸਿਆ ਵੀ ਕੋਲ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਹਾਈ ਹੋਵੋ। ਜਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਈ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਮਹਾਨ ਤਪੱਸਵੀ ਹੋਵੇ, ਮਹਾਨ ਭਗਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਪਰਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਤੇ ਸਦਾ ਝੁੱਕ ਕੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਆਪਣਾ ਆਪਾ ਜਣਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ ਇਤਿਹਾਸਕ ਗਾਥਾ, ਮਾਤ ਜੀ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦੀਆਂ ਦੇਗਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰਵਾ ਕੇ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇਰੀ ਸਹਾਇਤਾ ਹੋਵੇ, ਤੇਰੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਵੇ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਅਨੁਗ੍ਰਹਿਤ ਕਰੇ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਰਾਖੀ ਹੋਵੇ। ਬਾਰ ਬਾਰ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਇਹ ਪਰਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਅਨੁਕੰਪਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਕਿਰਪਾ ਮਹਿਰਾਮਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਖੇਲ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕੀਤਾ, ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਪਏ ਨੇ। ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਭਾਗ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਬਾਲ ਗੋਪਾਲ ਪ੍ਰਸੰਨ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਸੁਹਾਵਣਾ ਸਮਾਂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਖੇਲਤ ਵਹਿਰ ਨਿਕਸੰਤ ਖੇਲਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਬੜੇ ਖਿਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀਆਂ, ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗਾਥਾਵਾਂ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਭਰੀਆਂ ਨੇ। ਹਰ ਇੱਕ 'ਤੇ ਖਿਲਦੇ ਨੇ, ਹੱਸਦੇ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਨਾਲ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁੱਜੀਆਂ 'ਤੇ ਮਿਹਰਾਂ ਭਰੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਸੁਭਾਅ ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰੇ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਅਰਦਾਸ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਕ੍ਰਿਸ਼ਮਾ ਮੈਂ ਕਈ ਦਫਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਤਖਤ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਨੇਤਰਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖ ਚੁੱਕਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਬੜੇ ਬਿਖਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਕਿਆਸ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਣਾ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪ੍ਰਤੱਖ ਕਲਾ ਹੀ ਐਸੀ ਵਰਤਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਅਤੇ ਉਹ ਨਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੇਲਦੇ ਨੇ, ਖਿਲਦੇ ਨੇ, ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਖਿਲਤ ਵਹਿਰ ਨਿਕ ਸੰਤ ਹੱਸਦੇ ਨੇ, ਕਿਲਕਾਰੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਖਿਲਦੇ ਨੇ, ਖੇਲਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਮਾਤ ਜੀਆਂ ਤੋਂ ਆਗਿਆ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ। ਸ਼੍ਰੀ ਮਾਤ ਜੀ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅੱਜ ਇਹ ਕਦਮ ਵਿਹੜੇ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦੂਰ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇਹਨਾਂ ਚਰਨਾਂ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ, ਕੁੱਲ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪਾਪ ਗ੍ਰਸਤ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਦਾ ਕਲਿਆਣ ਕਰ ਦੇਣਾ।
ਜ਼ਹਿਰ ਭਰੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਬਾਟਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਐਸਾ ਮਾਤ ਜੀ ਜਾਣਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਅਗਲੀ ਕਥਾ ਸਰਵਣ ਕਰੀਏ, ਪੇਸ਼ਤਰ ਆਖੋ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਹਾਂਜੀ, ਸਵਈਆ ਇੱਕ ਦਿਓਸਲੇ ਸੰਬਾਲਕ ਬ੍ਰਿੰਦਨ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਾਲਕ ਬ੍ਰਿੰਦਨ ਕੇ ਸਹਿਤ ਧਾਵਤ ਗਏ ਬਿਕਸੰਤ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬਾਲਕ ਨਾਲ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਬਾਲਕ ਦੌੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਿੱਛੋਂ ਦੌੜ ਕੇ ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਝੱਗਾ ਪਕੜ ਲੈਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਬਸਤਰ ਪਕੜ ਲੈਂਦੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਗੁਪਤ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ, ਸਿੱਖਾ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਭੱਜਣਾ ਚਾਹੇਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਭੱਜਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਕਰਕੇ ਤੂੰ ਆਖੇ ਬਈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਸਿਰਸੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜਾ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕਬਰ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ, ਅਤੇ ਭੁੱਲ ਜਾ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਭੱਜਦੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਭੱਜਣ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਭੱਜਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਦੌੜ ਕੇ ਫਿਰ ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਭਾਈ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਬਾਲਕ ਬ੍ਰਿੰਦਨ ਕੇ ਸਹਿਤ ਧਾਵਤ ਗਏ ਬਿਕਸੰਤ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਦੌੜ ਕੇ ਫੜ ਕੇ ਗਲ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਭੱਜ ਕੇ ਜਾਵੇਗਾ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਖੁਸ਼ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਸਵਈਆ ਇੱਕ ਦਿਓਸਲੀਏ ਸੰਗ ਬਾਲਕ ਬ੍ਰਿੰਦਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਤਪੱਸਿਆ ਹੋਵੇਗੀ, ਕਿਤਨੀ ਭਗਤੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਕਿਤਨਾ ਜਪ ਤਪ ਹੋਵੇਗਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਾਲਕ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਅਨੰਤ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਖੇਲਣਾ ਨਸੀਬ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਭਗਤੀ ਦਾ ਫਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜੋ ਐਸੀ ਕਲਾ ਵਰਤ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਬਾਲਕਾਂ ਨਾਲ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਨੇ, ਬੜੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹਨ। ਮਾਤ ਕੀ ਆਇਸ ਤੇ ਹਰ ਖਾਏ, ਮਾਤਾ ਜੀਆਂ ਕੋਲ ਆਗਿਆ ਲਈ ਬਈ ਮਾਤਾ ਜੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬੇੜੀ ਵਿੱਚ ਸੈਰ ਕਰਨ ਜਾਣਾ। ਦੇਖੋ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਬੇੜੀ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਘੋੜੇ 'ਤੇ। ਬਾਗ ਦੀ ਸੈਰ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈਗਾ, ਥਲ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ, ਫਿਰ ਬੇੜੀ ਦੀ ਸੈਰ ਜਲ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਜਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਥਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਘੋੜਾ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਸਮਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਹੈਗਾ। ਆਪ ਸਾਰੇ ਵਿਦਵਾਨ ਪੁਰਸ਼ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਬਾਗ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਬੇੜੀ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਜਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਘੋੜਾ ਅਸਮਾਨੀ ਸੈਰ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਸਿੱਖਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕਿਧਰੇ ਵੀ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਦੇਖੇਗਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ। ਜੈ ਜੈ ਪੇਖੋਂ ਤੈ ਹਜ਼ੂਰ, ਦੂਰ ਕਤੋਂ ਨਾ ਜਾਈ, ਰਵ ਰਿਹਾ ਸਰਵੱਤਰ ਮੈਂ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈ। ਇਸ ਲਈ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਦਾ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਬਈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਐਸਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਹੋਵੇਂ ਤਾਂ ਸਮਝੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਹੈ, ਸਾਗਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਧਨ ਪਾ ਕੇ ਆਸਮਾਨੀ ਤੇਰਾ ਮਕਸਦ ਹੋ ਜਾਏ, ਉੱਚਾ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਨਿਮਰਤਾ ਰੱਖ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈਗਾ, ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਤਾਂ ਧਨ ਪਾ ਕੇ, ਪਦਵੀ ਪਾ ਕੇ, ਗਿਆਨ ਵਿਗਿਆਨ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉੱਚਾ ਉੱਡਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਮਾਤ ਜੀਆਂ ਦੀ ਆਗਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ, ਹਾਂਜੀ,
मिल मां तुल संग सुगंग नदी तट। इस तरह दे नाल मां तुल मां वर्गे मामा साध संगत कई पिता पिता वर्गे होंदे ने, बड़े सियाने बड़े समझदार बच्चियां लई हर प्रबंध करदे ने, विद्या दा भोजन दा घर दा तन दा ज्ञान दा मान सम्मान दा सारा प्रबंध करदे। पर कई पिता इहो जे होंदे ने जिहड़े ये सारा कुछ प्रबंध करदिआं होइआं मां वांगू ममता भी लुटाउंदे ने। मामा किरपाल चंद जी उही हन, मां तुल मां वर्गे, माता गुजरी वर्गे। मामा जी सदा सहाई नाल रहिंदे हन, अंग रक्षक बन के चलदे ने, ते कदी अपना छोटा जिहा भणेवा नहीं समझदे, बल्कि अपना ही नहीं तिना लोकां दा मालक समझदे। मातुल संग सो गंग नदी तट। भारत दियां नदियां विच शास्त्रकारां ने जिस अमृत जल धारा नूं सब तों पवित्र नदी कहा वह गंगा ही हैगी। मामा जी नूं नाल लैके ते गंगा दे किनारे आ गए हन। आज चले जल को दरसाए, आखण लगे मामा जी अज चल के कल बाग देख आए हाँ ते अज गंगा देखण जाना। हुण तां महान वड्डे सुंदर सुंदरता दे महासागर श्री गुरु गोबिंद सिंह जी बाल गोबिंद राय साहेब मां वर्गे हिरदा रखण वाले मामा किरपाल चंद जी दे नाल इथों बाहर निकले हन। सो कामना जाचक की पुरवाए, रस्ते विच जेड़ी जेड़ी कोई कामना कहंदा है अरदास करदा है महाराज वो पूरी कर दे जांदे। सात संगत साढ़े सारे ही अस्थान पवित्र ने, जिथे बैसन साध जन सो थान सुहंदा, सारे ही थान पवित्र ने। पर सारे ब्रह्मंड का भ्रमण करके देख लेना, तखत श्री हरिमंदर जी पटना साहिब वर्गा थान नहीं कोई मिलेगा। जिथे महाराज गुरु गोबिंद सिंह जी ने बाल कौतक किते ने, ऐ गलियां चो लंघदिआं भी ध्यान नाल लंघना, किसे नूं थोड़े पैर दी ठोकर ना लग जाए, क्योंकि इन्हां गलियां विच ही गुरु गोबिंद सिंह महाराज चरण पौंदे रहे ने, खेलदे रहे ने। महसूस करी जाना अपने नाल नाल भई महाराज खेल रहे ने, असीं भी उन्हां दे नाल खेल रहे हां। महसूस करन नाल हो जाएगा। इस तरह वड्डे सतगुरु सुंदर सतगुरु सुंदरता दे महासागर सतगुरु जो कोई कामना मंगदा है उना दी भावना पूरी करदे जा रहे हन। मुख सुंदर ते बच बोलत है, सोने जय मुखड़े तो सोने सोने बचन बोलदे, बड़ा हौली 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 बोलदे ने। साध संगत कई बालक ऐसे होंदे ने जेड़े छोटे होंदे ही बाणी पढ़न लग पैंदे। मैनू कई परिवार मिलदे ने भी ये साडा बच्चा 2 साल दा नहीं अजे होया पर इहनू अद्धा जपजी साहब याद हो गया, इहनू चौपई साहब याद हो गया, इहनू कई शब्द याद हो गए ने। कई वारी असीं घरां विच सकता बुलाउंदियां ने जांदे आ ते छोटे छोटे बच्चे पाठ सुणाउण लग पैंदे। ये ना समझना भी इन्हें हुणे ही सिखिया ते सिख के बोल रहे ने, असल गल ये पिछले जन्मां दे भी सिख ही ने, कोई थोड़ी बहुती बंदगी रह गई है वो पूरी करन आए ने। ये जयकारा गुरमुखा ने बुलाया पर साडा बचन मन्या होया। इना साडा बचन बेनती मनी हुई है ते मास्क घुट के बनया होया,
ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਨਿਕਲੀ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਗੂੰਜ ਪਾ ਕੇ ਜੈਕਾਰਾ ਬੋਲੋ। ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਜੇ ਚੰਨ ਮੁਖੜੇ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਬਚਨ ਜਦ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਨ ਫੂਲ ਚਰੈ ਹੁਲ ਸਹਿ ਸਮੁਦਾਏ। ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਫੁੱਲ ਕਿਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਤੇ ਬਚਨ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਸਭ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਲਾਸ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਿਤਕਾ ਮੈਂ ਬਹੁ ਬਾਲਕ ਪਾਵਤੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬਾਲਕ ਭਾਵਨਾ ਸਹਿਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਾਲਕ ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਸਮਝਾ ਕੇ ਘੱਲਦੇ ਨੇ, ਬਾਲ ਗੋਬਿੰਦ ਰਾਏ ਬਾਲ ਸਵਰੂਪ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਪਰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਕੋਈ ਬੇਅਦਬੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹ ਬਾਲਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਿੰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੈ। ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਸਮਝਾ ਕੇ ਭੇਜਦੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਭਾਵ ਸਹਿਤ ਖੇਡਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਕ੍ਰੀੜਤ ਜਾਤ ਸੁਹਾਵਤ ਹੈ, ਖੇਡਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੇ ਬੜੀ ਸ਼ੋਭਾ ਪਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਦੇਖਤ ਸੇਵਕ ਕਹਿ ਨਰਿਆਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੇਵਕ ਇਸਤਰੀ ਪੁਰਸ਼ ਦੇਖਦੇ ਹਨ। ਪ੍ਰਭਾਵਤ ਸੀਸ ਨਿਵਾਵਤ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਦੇਖਦਾ ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਜੇ 22 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਦੇਸ਼ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੀ ਰਾਮਨਾਥ ਜੀ ਕੋਵਿੰਦ ਆਏ ਸਨ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਹ ਸ਼੍ਰੀ ਮਾਨ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆਨੀ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੀਨੀਅਰ ਗ੍ਰੰਥੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਭੇਜਿਆ ਹਿਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੋਪਾਓ ਦੇਣ ਲਈ, ਸਨਮਾਨ ਦੇਣ ਲਈ। ਅਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਇੱਥੇ ਜਦ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਮਨ ਕਰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਹੀ ਜਾਵਾਂ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੱਜਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਤਖਤ ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਇਕੱਲੇ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਆਸਥਾ ਦਾ ਹੀ ਮਰਕਜ਼ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਿਮ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਆਸਥਾ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰੈਂਕ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ, ਨਤਮਸਤਕ ਹੁੰਦੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆ ਕੇ ਤੇ ਸੀਸ ਨਿਵਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਆਪਸ ਮੈਂ ਮਿਲ ਕੇ ਪੁਰ ਕੇ ਨਰ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕੇ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਵੱਡੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਖੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਜਿਵੇਂ ਆਪ ਮਿਲ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਨਗਰ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲੋਕ ਮਿਲ ਕਰਕੇ ਕੀਰਤ ਬ੍ਰਿੰਦ ਸੁਣਾਵਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਚੱਲਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਬੋਲਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਬੈਠਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ। ਇੰਝ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਸਦਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਦੀਸਤ ਹੈ ਲਘੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ, ਭਾਵੇਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਬਾਲਕਾਂ ਵਾਲਾ ਸਰੂਪ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੱਦ ਹਲੇ ਦਿਖਾਈ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇਜ ਵਿਸਾਲ ਦੀਪਾਵਤ ਹੈ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਦਿਖਦਾ ਪਿਆ। ਬੋਲਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਨੇ, ਚੱਲਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਨੇ, ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਂਗੂ ਨੇ, ਕੱਦ ਕਾਟ ਹਾਲੇ ਸਰੀਰ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਪਰ ਸੁਭਾਅ ਮਹਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹ ਅਗੰਮੀ ਤੇਜ ਦਿਖਾਈ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਵਈਆ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਨੰਦਨ, ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, ਬੰਧਨ ਜੋਗ ਨਿਕੰਦਨ ਪੀਰਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਬੰਦਨਾ ਦੇ ਯੋਗ ਹਨ, ਭਾਵ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪ ਸਾਰੇ
जितने पहुंचे हो मत्था टेकन वास्ते ही पहुंचे हो। साध संगत बड़ा संगत मिस कर रही ने। यह जड़ा करोना का दृश्य हमला हो गया ना, बड़िया संगत जिन्हिया संगत असी कॉल कीतिया सुन, उन 90% संगत असी रोक दिता है। और ये शब्द कहंदिया कालजा मूँह नूं आ जांदा है भी अजे ना आओ। 10% भी संगत पहुंचिया नहीं, लोगों ने टिकटा कैंसल करा लिया, आना मुलतवी कर दिता है। बहुत सारियां नूं असी जिहड़े निकटवर्ती ने खुद किया भी इस वारी अपने घर ही ये गुरपुरब मनाओ। किवें मनाईए, असी तां चार्ज होण वास्ते उत्थे आउणा सी, हुण उदास हाँ। तो मैं उन्होंने कहना घर ही कड़ा प्रसाद की देग तैयार करो, गुरु गोबिंद सिंह जी दे गीत गाओ, शब्द पढ़ो, तो आनंद साहब जी का पाठ करके अरदास करके गुरु गोबिंद सिंह जी बरकतां थानू उत्थे ही प्राप्त हो जाएगी। चलो थोड़ा जिहा समा, परिस्थितियां बिखम हो गई ने, कठिन हो गई, तुसी नहीं पहुँच पा रहे, ट्रेना बहुत सारिया कैंसल हुई, पर गुरु गोबिंद सिंह महाराज तो तुहाडे कोल पहुँच ही सकते हैं। उन्होंने कोई टिकट लैके थोड़ी आना भाई, जहाज चलेगा तो पहुँचणगे, वो तो जिथे याद करो उत्थे ही पहुँच जाएंगे। जय जय काज किरत सेवक की तहां तहां उठतावे, ते भी चिंता ना करो भी हाजरी नहीं लगनी। तुसी टिकटां कराइयां, तुसी प्रोग्राम बनाया, कईयां ने अपनी जॉब तो छुट्टियां लईयां। गुरु प्यारिओ, तुहाडी हाजरी लग गई है ते लग जानी है। अज ही मैनू पूरनपुर तो खालसा भैन जी ने उन्हां दा फोन आया, तो अखा भरिया हुई, कहिंदे असी आना सी पर यह माहौल करके नहीं आए। तो मैं कह कोई गल नहीं, मन छोटा ना करो, गुरु तुहाडे कोल ही है, गुरु दूर नहीं, भावना नाल भरे हुए हो तो तुहाडा उत्थे ही अरदासां करना प्रवान हो जाएगा। क्योंकि गुरु दे वास्ते मीलां दी दूरी कोई माने नहीं रखदा, मीलां दी दूरी कोई नहीं है, दिलां दी दूरी ना किते हो जाए। ते दिलां दी दूरी मीलां दी पता लगता है ना, भी महाराज सच्चे पातशाह असी पटना साहब तो इन्ने मील दूर बैठे हैं, ते दिलां दी दूरी का भी पता चल जाता। केसां ते कैंची चलन लग पई है, दिलां दी दूरी बन गई है। अमृत वेला सुत्या रह जाता है। जे किसी नूं खांसी आती है तो थोड़ा जिहा बस्तर रख के मुखड़े ते खांसी कर लो, क्योंकि अजकल बंदा सप तो नहीं डरदा, खंघ तो डर जाता है। तो खंघण वाला उन्हूं सप नालों भी खतरनाक लगता, इसलिए इस नूं थोड़ा जिहा ढक के आवाज़ इहदी दबा के, ताकि दूजियां तक थोड़े जड़े ओ ने ओ ना पहुँच सकन। अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है, बंदगी है, ते गुरु पातशाह दी संगत का सेहत ख्याल रखना उदों भी वड्डी बंदगी है। ठंड का मौसम है, आम हो जाता है, कोई डरन वाली गल नहीं, पर रखो इनू थोड़ा जिहा दबा के। महाराज सच्चे पातशाह खेल रहे ने, आनंदित हो रहे हैं सब। बाक फुरे कह जाहे सुबाबक, सारे समझते ने भई ये पीरां दे पीर ने, ते जो बचन कहते ने पूरा हो जाता है। साध संगत असलीयत ये हैगी है भई गुरु अपने सिखां दी जबान तो भी जो अखवांदा है वह भी पूरा हो जाता। ऐसा ना सोचना भई उदों ही पूरा होंदा सी, हुण भी पूरा होंदा। जो जो कहे ठाकुर पै सेवक तत्काल होए आवे, जो अरदास होंदी है गुरु पातशाह उन्हूं पूरी कर देंदे।
गुरु नाल ता हैगा पर पता किवें लगे। कई बार ऐसा होंदा भाई घर विच सारा परिवार नाल ही होंदा पर सुत्या पया पता नहीं लगता, तो फिर जिहड़ा जग गया वो आवाज़ मारो आपे अगला उठ के आवाज़ देवेगा, पता लग जाएगा भी नाल है। तो गुरु साहब नाल है ने कि नहीं किवें पता लगेगा? साध संगत बड़ा सिंपल तरीका महाराज ने दसिया भी जे मैं नाल हाँ कि नहीं तुसी देखना होवे तां इस तरह दे नाल देख लिया करो। हुण तुहाडे मन च आ रहा भी सिंह साहब जी छेती दसो किहड़ा तरीका है, तरीका यह हैगा साहब कहंदे ने गुर मेरे संग सदा है नाले, सिमर सिमर तिस सदा संभाले। सिमरन कर, नितनेम कर, जाप कर, तेनू दिखण लग पेगा भई गुरु गोबिंद सिंह साहब दूर नहीं मेरे नाल ही हैगे। बाकी वारी जकारा वड्डा ते सिमरन वाली ढिला। इस तरह महाराज सच्चे पातशाह जी दे बचन पूरे होंदे ने। बाक फुरे कह जाहे सुभायक, सुते सिद्ध भी जो कह देन ओ तत्काल पूरा हो जाता है। रंक तेरा अव करें गज कीरा, ते बचन ये जी शक्ति रखदे ने भई रंक नू राजा बना देन ते कीड़ी नू हाथी वर्गी ताकत दे देन। रंक ते राव करें गज कीरा, राजा होके हंकार करे ते रंक बना देन ते कीड़ी वर्गा निमाणा जिहा बंदा नाम जपन लग पे ते उनू हाथी वर्गा बलवान बना देन। पावे नाम दी बरकत है, महाराज दे बचना दी बरकत है। खन सुंदर सूरत है, इस तरह बहुत सोने बस्तर पाए हुए ने, गहने पाए हुए ने, ते गहने दी चमक फिक्की है महाराज जी दे मस्तक दी चमक दे सामने। जन मूरत है रस बीर सतीरा, मानो वीरता दी ते धीरज दी मूरत ने। बली भी बहुत ने ते हौसले वाले भी बड़े हन। जात चले तवे आए गयो, इस तरह मामा कृपाल चंद जी नू नाल लेके चलदे जा रहे ते फिर एक जगह आ गए हन। सलतागन के जुत गंग को तीरा, गंगा दे किनारे जेड़ी गंगा कईया दरियावां नदियां नालियां नू नाल लेके तुरी जांदी। जमुना भी प्रयागराज महातीर्थ है सनातन मत दा, उत्थे आके विच मिल जांदी है। बहुत सारियां धारावां इहदे च मिल के सौ सागर तक पहुँचदियां। इत्थे पटना साहिब इहदा बहाव बड़ा वड्डा होंदा, ज्यों फ्लाइट चलदी है ना जिहड़ी थोड़ी नीवे चलण वाले जिहदे ते थल्ले दिखदा होवे, तुसीं प्रयागराज लंघोगे तो दरिया के उत्ते उत्ते ही जहाज आउंदा है, खब्बे पासे दरिया आउंदा नाल नाल, तुसीं देख लेना कदी भी जहाज ते आओगे तो कई छोटे छोटे सरे नाले नदियां इहदे विच मिलदियां जांदियां ते फिर वड्डी गंगा दा आकार बन जांदा। साध संगत इस तरह असीं कल्ले कल्ले दो दो छोटे छोटे वाड़े दी तरह सतसंग रूपी गंगा विच आ जाने हैं ते सतसंग रूपी गंगा सानू सौ सागर गुरु गोबिंद सिंह जी दे चरणा च लै जांदी है। ये गंगा है, गंगा दे किनारे महाराज आ गए हन जिहदे विच कई नदियां मिलिया हुई हन। सलतागन को दरियाओ महा, बड़िया दरियावा गंगा नदियां दा वड्डा सागर बनिया है। साध संगत बाकी दरिया कले कले पर जेड़ा गुरु दरिया है ना
गुरसागर रतनी भरपूरे। जिहड़ा गुरु दरिया है वह कला नहीं है, उन्हां दे नाल एक गंगा दा नाम कबीर है वह भी नाल मिली हुई, एक दा नाम त्रिलोचन है वह भी नाल मिली। ये अमृत दे दरिया ने हिरदे। श्री रविदास जी महाराज, श्री नामदेव जी महाराज, श्री सदना जी महाराज, ये सारे निर्मल अमृत दियां धारावां ने, ते गुरु रूपी गंगा नाल मिल गए ने, ते जिस सागर विच लीन हो गए ने, ओ सागर दा नाम धन गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज है। इस तरह महाराज इस गंगा जिथे कंगन घाट है उत्थे आ पहुंचे हन। गुरे आगम को लखो ते उछाला, गंगा दियां लहरां उछल उछल के पै रहीयां। पता क्यों? वैसे आ मौसम विच गंगा नहीं उछलदी, शांत चलदी। बरसातां विच उछाला आउंदा है, पर अज ये गंगा क्यों उछल रही है, क्यों लहरां उछल उछल के अपना वड्डा रूप दिखा रही ने। दरअसल अज ये गंगा उछल उछल के अपना कोई प्रकोप नहीं दिखा रही, बल्कि अज उछल उछल के अपनी श्रद्धा दिखा रही। अपनी कृतज्ञता दिखा रही है। किस प्रति? उन पता चल गया भाई आज गुरु गोविंद सिंह महाराज आए ने, ते आज साडे विच सैर करनी है, इसलिए गंगा उछल उछल के स्वागत कर रही है। तरनी पर जाए विराजत गए महाराज सच्चे पातशाह। फिर तरनी कहंदे ने बेड़ी नू, बहुत सोहनी एक सजी हुई समरी हुई खूबसूरत रंगा नाल रंगी हुई बेड़ी है, उदे च महाराज जी आप विराजे हन। इतते उते रत साथ कृपाला, इधर उधर देखदे ने नाल मामा कृपाल जन जी ने। कुछ बच्चों नूं नहीं पता वी बेड़ी च बैठी दा आराम नाल उछल कूद भी करदे ने, ते मामा कृपाल चंद जी उहनां नूं कहंदे ने बहु फड़ फड़ के, नहीं बेड़ी वेच उछल कूद नहीं करी दी, नहीं तो बेड़ी का भार एक पासे हो जाता तो पानी अंदर आ जा। साध संगत संसार भी सागर है, इस विच भी विचरदिया होया गुरु ने वड्डे कारोबार बख्शे ने, माण सत्कार बख्शे ने, पदवी प्रतिष्ठा बख्शी है, ते दे वेच होमे वाली उछल कूद बेड़ा डुबा छड़ दी, ईरखा वाली उछल कूद बेड़ा डुबा छड़ दी, दूजियां नूं नीवां दिखाण दी भावना दी उछल कूद अपने जीवन नूं डुबा छड़ दी है। इसलिए टिके रहना ते अपना जीवन भी बचाउणा ते दूजियां दा भी बचाउणा। इसलिए श्री मामा कृपाल चंद साहिब जी कहिंदे ना बेड़ी विच छाला ना मारो, टिक के बैठो। जल चाहत है उछोबे पग पंकज, इस तरह जेड़ा जल है ना उछल उछल के महाराज जी दे चरण सोने चा रहे, भाव गंगा दिया अमृतमई धारा ये चाहुंदियां ने कि असी गुरु गोबिंद सिंह जी का चरण अमृत बन जाइए। की बन जाइए? महाराज जी दे चरणा नूं सो के चरण अमृत बन जाइए। अमृत धारा चरणामृत बनंदा लोचदी है, असमंजस ऊच विशाला। और इस तरह दे नाल बड़ी असमंजस है, हैरानगी है, उच्ची उच्ची लहरां बेड़ी दे नाल नाल उछल रही हैं। चरंत कछु न परंत लगे, बहुत उछल दिया हन लहरां पर महाराज जी दे चरणा तक नहीं पहुंच रही। साध संगत यह भी एक इशारा है, जेडे आत्म मार्ग के पंधी ने उन्होंने समझ आ गया हो, भावें कोई किन्ना ही पवित्र होवे ध्यान नाल सुनो, उदा जीवन अमृतमई होवे
वो अपने उपराले नाल गुरु चरणा तक नहीं पहुंच सकता। उम्मीद करदा गल समझ में आई होगी। भावें कोई किन्ना ही नितनेमी है, किन्ना कोई प्रेमी है, किन्ना कोई जपण वाला है, किन्ना कोई तपस्वी है, वो अपने बल नाल गुरु चरणा तक नहीं पहुंच सकता। तुसी जिन्ने पहुंचे हो ना अपने बल नाल नहीं पहुंचे। गुरु गोविंद सिंह महाराज आप लैके आए ने सारिआं नूं। गंगा जोर बथेरा ला रही है उछल उछल के, भई किसे तरह मैं अमृत दी धारा महाराज दा चरणामृत बन जावां। गंगा गुरु दे हुक्म च चली। कोई मैं इस बारे जितना मेरे पढ़न में आया है, कोई 2483 किलोमीटर, लगभग 2500 किलोमीटर ये गंगोत्री तो लैके हुगली तक ट्रैवल कर दी है जल धारा। बहुत लंबा दरिया है, छोटा नहीं। कुछ होर नदियां ने कोई 150 मील की यात्रा गुरु नानक वाली वेई नदी कर दी है, कोई 900 मील की यात्रा गोदावरी कर दी है। तुसी दरियावां दा पढ़ लेना, तुहानूं लग जाएगा पता। ये कोई 125 किलोमीटर यात्रा कर दी है, इसने किसी का हुक्म नहीं मनिया। सारे आके झुक के इनू मत्था टेक के इनान करते रहे ने, अज भी करते। जिते तुसी बैठे हो पटना साहब, इत्थे इस महान पवित्र अमृत जल धारा गंगा ने भी गुरु का हुक्म मनिया है। ते गुरु कोलों याचना भी कीती है। पहले जामे च गुरु नानक दा हुक्म मन्या, जद भगत जैतमल जी ने कहा जगता सेठ ने, भई महाराज मेरा शरीर साथ नहीं देंदा, भई मैं गंगा जी विच जाके स्नान कराया करा। ते गुरु नानक आखण लगे ये 2500 किलोमीटर दी यात्रा च इत्थे ही करिश्मा होया, होर किते नहीं। गुरु नानक आखण लगे कोई गल नहीं, रहना तां तुहानूं साढ़े नौवें जामे तक पैना, ते इशनान दी परवाह ना करो, असी गंगा नूं कह देने आ रोज तैनू आके इशनान करा जाया करे। इतिहास है, मिथिहास नहीं मैं सुना रहा। इत्थे करिश्मा आया, फिर गंगा ने किते मंगिया नहीं है। आ जिहड़ा कंगन घाट है ना, इत्थे गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने जद एक कंगन बख्शिया, ते गंगा ने हाथ जोड़ के कहा दूजा भी दे दे, वो एक इकला चंगा नहीं होंदा। ते गुरु पातशाह ने कंगना नाल झोली भर दिती, अज कंगन घाट मौजूद है, जाओ मत्था टेको। पर सिचुएशन जड़ी हैगी वो थानू इजाजत नहीं देती। 90% संगतां जिन्हां पहुँचना सी असी रोक दित्तियां ने, भी हाले ना आओ, बाद च आ जायो। ये गुरपुरब कैंसल नहीं किते गए, पोस्टपोन किते ने। जदों समा सुखावा होया, अपनियां पेटावां अपने कोल रखो, जिन्हां बस्तर रुमाले खरीदे ने कोल रखो। समा सुखावा होवेगा ते असी फिर मिल के सारे थानू सद्दा देवांगे, ते हुम हुम आके आ जायो। इस तरह अपने बल नाल नहीं होंदा, गुरु दे बल नाल होंदा है। सब पापन हंत महंत उजाला। गंगा नदी दियां लहरां श्री गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी दे पावन पवित्र चरण कमलां नूं स्पर्श करना चाहुंदा। उछलदा है पर फिर भी चरणा कमलां नूं नहीं लगदा। सारे पापां दा नाश करन वाले पावन पूजनीक ते प्रकाश रूप दो चरण हन गुरु पातशाह जी दे।
मात गोद मैं मोद परे। मामा कृपाल चंद जी दी गोद विच बड़े आनंद नाल विराजे होए हन पेड़ी विच। चल गोद बिलोक करी चतुराई ते पानी वल देख दे पए हन ते पानी गंगा दियां लहरां स्याणप कर रहियां हन। चरणा बुझ को तब हूं उस वेले जब देखिया महाराज ने बई लहरां चरण छूना चाहुंदियां ने पर पहुंच नहीं रही है। फिर पता की किता दोवें चरण कमला नो तरनी तट जंग तरे लरकाई। मामा जी दी गोद विच बैठिया बैठिया ने किनारे ते ओ बैठे हुए सन लैके ते दोवें चरण बेड़ी चो बाहर लमका दिते। गुरु गोविंद सिंह महाराज जी ने मूरत तार पखारत है इस तरह महान प्रेम मूर्ति दू देखिया गुरु गोविंद सिंह महाराज जी ते उसे वेले गंगा दिया लहरां ने महाराज जी दे चरण पखारे। मुद तारत है लहकै जल राई इस तरह जल दा देवता सनातन मत विच वरुण देवता कहते हैं। वैसे जल आप ही देवता है जीवन देन वाला देवता है। पहला पानी जियो है जित हरिया सब कोई। इस तरह जल प्रसन्न होया ते चरना बंद चरना मृत लिया चरना नु धोता पाप अनेक अनके हरता। जान दे ने भई अनेक ही पापा दे हरण वाले दूर करन वाले हन। एह मंगल के करता समुदाय सब नु मंगल खुशियां देन वाले हन गुरु गोविंद सिंह महाराज। ये जड़ी बाकी कथा है ना कल आप श्रवण करोगे इस वेले वक्त दा तकाजा है। आप समूह संगतां नू संदेश है कि जितने पहुँचे हो बहुत सारे परिवार बहुत सारियां संगतां नहीं पहुँच सकियां उन्हां लई सारियां लई पिन्नी प्रसाद लैके जाना। जिहड़ी संगत नहीं पहुँच सकी उन्हां नू भी देना। उन्हां दी हाजरी तां लग रही है उन्हां नू पटना साहिब दा प्रसाद भी मिल जाए। ते जिन्हां जिन्हां दे कोल साधन ने ज्यों ज्यों टिकटां होईयां होईयां हन उस तरह तुसी रवानगी करदे जाओ क्योंकि इस रोग दी भयानकता नू देखदे आया प्रशासन वल्लों भी इह सख्त आदेश हन कि कोई नियम दी उलंघना ना करे। इह नियम तुहाडे भले वास्ते है इसलिए बैठदियां चलदियां फिरदियां एक तो मास्क कंपलसरी है। वी हैव टू वेयर द मास्क एट एनी कॉस्ट। ला के नहीं बैठना ला के नहीं चलना फिरना। और जिन्हां कमरियां में जिते जिते ठहरे उत्थे वेंटीलेशन रखनी है हवा आउंदी जांदी रहे। बंद करके मूँह कंबल च पा के नहीं लेटना। थोड़ा जिहा ख्याल रखना है बई फ्रैश हवा आउंदी रहे ते ओह बरलू जिहा ना बने। महाराज सारयां दी राखी तां कर ही रहे ने। जिन्नियां संगतां पहुंचियां ने उन्हां दे लंगर दा रिहायश दा सारा प्रबंध साढ़े बहुत ही सत्कारयोग सिख कौम दी नायक हस्ती हन जथेदार अवतार सिंह जी हित महाराज जी ने उन्हां नूं बहुत बल समर्था ते समझ बख्शी हुई है। उन्हां दे नाल साढ़े अति सत्कारयोग सीनियर वाइस प्रेजिडेंट सरदार जगजोत सिंह जी सोही जी ने बहुत चिंतित हैं सारे। जनरल सकत्तर भाई इंद्रजीत सिंह जी टाटा नगर वाले खनूजा साहब साढ़े बहुत वड्डे भरावां वांगू ने सारे बड़ा प्यार देंदे ने। मैं सोचदा भी ये भी मेरी खुशकिस्मती है कि मैं एक बहुत चंगी टीम गुरु साहब ने प्रबंधकों के रूप च दिती हुई भरावां नालों वध सारे प्यार भी करते हैं तो सत्कार भी करते। मैं थोड़े जे दिन परिवार को मिलन चला जावां तो फिर कह लै छेती आओ सिंह साहब जी मन नहीं लगता। तो मैं कहना गुरु साहब जी दे इसनान की सेवा सवेरे मिलती वो बिना मेरा मन भी नहीं लगता।
खालसा जी चैनल नू सबसक्राइब करन तो बाद ऑल नोटिफिकेशन नू जरूर ऑन करो ताकि साड़ी कथा कीर्तन की हर वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे। वीडियो नू लाइक करना ना भूलना जी।